अदनान, उसेद, योजिता जैसे दर्जन भर से ज्यादा बच्चे हत्यारे कफ सिरप का शिकार बन चुके हैं। खांसी और जकड़न को ठीक करने वाला सिरप इन बच्चों के लिए जहर बन गया। मौत का ये कफ सिरप मध्य प्रदेश में अब तक 15 और राजस्थान में 4 बच्चों की जान ले चुका है। सवाल यह है कि आखिर बच्चों की खांसी की दवा कैसे बन गई जानलेवा? कफ सिरप पीने से बच्चों की किडनी फेल क्यों हो गई? कफ सिरप से बच्चों की मौतों का जिम्मेदार कौन है? जिस कफ सिरप ने करीब 20 बच्चों को मौत की नींद सुला दिया, उसका नाम है कोल्ड्रिफ। ये कोल्ड्रिफ कफ सिरप क्या है? इसकी फैक्ट्री कहां है? इसे कौन बनाता है? इसे कैसे बनाया जाता है? जांच में इसके अंदर कौन कौन सी धांधली सामने आई है, इसकी एक एक डिटेल सामने आ चुकी है। ये तमिलनाडु का कांचीपुरम है और जो सामने कारखाना दिख रहा है वो कांचीपुरम की श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी की फैक्ट्री है। मौत का ये सिरप इसी जगह तैयार किया जा रहा था। ये कोई दवा फैक्ट्री नहीं बल्कि एक तरह का जहर घर है। तमिलनाडु ड्रग्स कंट्रोल विभाग ने 1 और 2 अक्टूबर को फैक्ट्री पर छापा मारा था। ड्रग्स कंट्रोल विभाग की टीम ने इस फैक्ट्री में जो देखा वो डराने वाला था। ड्रग कंट्रोल विभाग ने कोल्ड्रिफ सिरप बनाने में 350 से ज्यादा खामियां पकड़ी है। जांच टीम ने पाया कि कंपनी में गंदगी के बीच कफ सिरप बनाया जा रहा था। चूहों का प्रकोप, खुले नाले के बीच घरेलू गैस और चूल्हों पर केमिकल्स उबाले जा रहे थे। प्लास्टिक की पाइपों से जहरीला लिक्विड टपक रहा था। बिना दस्ताने और मास्क के मजदूर मौत का सिरप घोल रहे थे। प्रोडक्शन पर नजर रखने के लिए कोई काबिल केमिस्ट मौजूद नहीं था और कच्चे माल का इस्तेमाल बिना किसी गुणवत्ता जांच के किया जा रहा था। रिपोर्ट में पाया गया कि कंपनी ने 50-50 किलो प्रोपलीन बिना चालान के खरीदा था और जो अवैध कैटेगरी में आता है। तमिलनाडु सरकार की रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि कंपनी के पास स्किल्ड मैन पावर, मशीनरी, फैसिलिटी और उपकरणों की कमी थी। सिरप को बनाने के लिए इंडस्ट्रियल ग्रेड केमिकल चेन्नई के लोकल डीलरों से नकद और जीपे से खरीदे गए थे। कफ सिरप में 0.01% डाइएलिथीन ग्लाइकॉल होना चाहिए, लेकिन कोल्ड्रिफ कफ सिरप में इसकी मात्रा 48.6% पाई गई। यानी कोल्ड्रिफ सिरप बैच SR13 में डाइएलिथीन ग्लाइकॉल की मात्रा तय सीमा से 500 गुना ज्यादा थी। ये सिरप मई 2025 में बना था और अप्रैल 2027 तक वैध था। महीनों तक ये सिरप बाजार में बेरोक-टोक बिकता रहा। इसी सिरप को छिंदवाड़ा जिले में डॉक्टर्स ने बच्चों को दिया। बच्चों ने कफ सिरप पिया तो उनकी तबीयत और बिगड़ गई और देखते ही देखते किडनी फेल होने से उनकी मौत हो गई। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में कोल्ड्रिफ कफ सिरप पीने से 15 मासूमों की जान चली गई। सभी बच्चों की मौत की वजह एक्यूट किडनी फेलियर है। जिन 15 बच्चों की मौत हुई है उनमें 11 परासिया के, 2 छिंदवाड़ा के, 1 चौराई और 1 तामिया का है। 15 में से 11 मृत बच्चों को कोल्ड्रिफ कफ सिरप छिंदवाड़ा के डॉक्टर प्रवीण सोनी ने प्रेस्क्राइब किया था। ये छिंदवाड़ा की योजिता है। योजिता जुलाई में ही 2 साल की हुई थी। उसे किसी भी तरह की कोई बीमारी नहीं थी। अचानक 7 सितंबर की रात उसकी तबीयत खराब हुई। माँ बाप उसे लेकर डॉक्टर प्रवीण के पास पहुंचे। डॉक्टर ने कफ सिरप प्रेस्क्राइब किया, लेकिन उसे पीते ही मासूम योजिता की तबीयत ऐसी बिगड़ी कि फिर संभल नहीं पाई।